बाइक का गियर चेंज करते टाइम अटक जाता है या बहुत ही एक कड़क सी आवाज़ करके बहुत ही हार्ड गियर शिफ्ट होता है, तो इन 2 स्टेप्स को अभी फॉलो करें। पहला, क्लच का फ्री प्ले। ये ज़रूर से चेक करें कि क्लच का फ्री प्ले बहुत ही ज़्यादा तो नहीं है, इसे 10 to 20 mm के बीच होना चाहिए, जिससे क्लच का एंगेजमेंट और डिसएंगेजमेंट अच्छे से होगा। दूसरा, बाइक की चेन बिल्कुल भी टाइट या ढीली नहीं होना चाहिए। यदि आपकी बाइक की चेन ढीली है और आपको घर पे इसे ठीक करना आता है तब तो ठीक है, वरना इसे सर्विस सेंटर में ही फिक्स कराएं। और चेन को टाइम टू टाइम क्लीन और ल्यूब ज़रूर से करें स्मूथ गियर शिफ्टिंग के लिए।